अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम मूसा खेल पहुंच गए हैं। ये उस्ताद अब्बास भाई हैं, इनकी गाड़ी का नंबर है 718। इनके पिंडे के उत्ते पेत निकल आई थी, हमने इनके पिंडे के उत्ते ये पेत वाला बॉर्डर लगा दिया है। अभी ये बिल्कुल पुरसकून माहौल में है माशाल्लाह। अभी इनको ठंडा ठंडा लग रहा है। अभी हम इसको थोड़ी देर मसाज करेंगे। ये देखो, ये खुद ब खुद शोध नाल बाली ज्यादती कर देते ने, दाढ़ी च भी मार देते ने, सारी इधे उधे भी ला देती ने हैं। वो तो साफ लाई बैठे। अभी हम इसका पासा परतेंगे, इसकी कांड के उत्ते भी लाएंगे पेत वाला बॉर्डर। इंशाल्लाह इसको सुकून आ जाएगा। गड्डियां इन्हां दियां कलियां ने इत्ते सारे खेडदे पे लूडो। आओ फोन पर इत्ते किते गोडे तेरे हमारा फोन पड़ा हुआ है। ए खेडदे पे लूडो ते जेड़ा ना मैनू याद आया, मैं कह जेड़ा ना उस्ताद अब्बास दे मुंह ते ना सारी पेती वेद निकले। मैं साडी गड्डी पे आए पाउडर ए असी जेड़ा ना स्पेशल तुर्की तो मंगाया है। तुर्की तो मंगाया है। बाबा कहदे आजम बॉर्डर तो लेके आए हैं। बाबा कहदे आजम सानू डोल जा खाब राती करने दस गए जेड़ा ना तुर्की तो मंगाओ भी अच्छा होंदा है। बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि बाबा कहदे बस भाई हाथ इशारा कर दे, मैं तुझे चलते चलते पे मैं सही है। मैंने ओ पाउडर लाया तू अगली तो यही करना फिट। ओए माशाल्लाह, पाउडर लाया हाल तक तू उड़या कोई नो। ठीक है ठीक। मुद्दा हो जा, मुद्दा हो जा, मुद्दा हो जा। नहीं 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 जा। ठीक है ठीक। मुद्दा हो जा, मुद्दा हो जा। बस कारण मुद्दा। अरे अब जो मुझे मजा आ रहा है ना। टटा टटा बढ़ता फैल यार, हाथ लाग ला उसको। ओए उसको पता यार नहीं। मैं सह जाऊं। मसाज हो रहा है, जर्मन मसाज, जर्मन मसाज है। अस्कर और मौलवी सारे माले शलिदाई बनी खली हैं। चलो अब्बास भाई उठो। जिन निकला, जिन निकला। देखिया ने तो काट छड़या। ओ फोन के नाम ना ले वहां के ठड़ पई है। वो मोबाइल पकड़ा हुआ हमको। छोड़ो छोड़ो, मारा मोबाइल तो आता जाता है। ये हमारा प्यार चेक करो। आप बोलते हो हाँ जी, इससे शायद अभी नहीं हले तो लोड सींदा पे। हाल तक माल पिया ही कोने, लोड की करना। हाल अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सी मूसा खेल आए वदे हैं। असिया क्या 718 भी सन मिल गई है। अब्बास अली साडे कोल आया माशाल्लाह। इनदी ब्रांड लारी दे नाल से कि असि अपना भी सड्डा खलार के ते वीडियो शीडियो बना लवी माशाल्लाह। ए ना जुम्बर खुला के नवे लवाए ना। 7 फुटे गुच्छे लाइन आज तिकर चन्योट किसे भाई दोस्त नहीं लाए ना। मैं आज तिकर लगे हुए वेखन ए तो मेरे काद नाल भी चंगे ऊंचे ऊंचे लम्बे हैं नो। आज देखो मैं ध्यान नाल भी चढ़या, मैं बात भी निकल जा लगदा पे। तेरा कादो वैसे 5 फुट है। ओ बंदा है, गेंद ते दूजी गेंद तिकर मैं आया। बंदा है ठलाया। ए नाल जे बजदे पे ते मोड़ अल्लाह ही खैर करसी माशाल्लाह। ए मेरे नाल इधर ते डांस करदे पैन। ओए बंदा है ठलाया। ओ नगरीबा पाकिस्तान भी चेक कर कई दे हल्दे हल्दे वदे नहीं। ओ नगरीबा कल लवाए दूसरा भी झंडे लाइन पाकिस्तान दे। ए भरावा 15,000 रुपया लग गया है, कोई मजाक थोड़ी है। 15,000 तो हमें ढेर लग गए मैंने। 14 ते 12 पता ही कितने लगे ना। कोई पता नहीं मैंने, मैं जिन्ने आग छड़न खैर ओ इन्ना दे लगे। मैं तो लाइक कोनी, मेरी लारी ते पास धंधे दो लगे हैं। ओ तुसी चेक कर सकते हो। ठीक है जी, हुन गर्मी बड़ी है। गर्मी बड़ी है, एक निक्का जा पहाड़ दा व्यू घुमा दियो बस, उस तो बाद गर्मी बाहर आ जाएगी। पहाड़ आ जाओ, आ जाओ अपने पहाड़ है तो तू आप भी आया बता। ओए मैं साफ हला हूं और मैं धूप लगती पई है। आ लो पहाड़ आ गया ना। गर्मी बड़ी, गर्मी बड़ी, गर्मी बड़ी। इधर गर्मी करी। ए आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ए माशाल्लाह घूमते जाओ, ए घूमते जाओ। ए माशाल्लाह बस इधर ए माशाल्लाह। मूसा खेल जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। पहाड़ चेक करो जरा, घियो मियो घियो मियो। आ छोटा जाली हम रचनी उठी धूप दे वजह तो नजर ही को नहीं आंदी पई। तुम जिस तरह कहो इसी तरह के नजर अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आप जानते हो मैं आपका दोस्त मौलवी उमर रूख हूँ जनाब अली। ये गाड़ी हमें मिली है 718 माशाल्लाह। इसको चलाने का हमें एजाज़ मिल गया है माशाल्लाह। बहुत प्यारी गाड़ी है।
ये नैक रफीक खान की गाड़ी है। ये हम मूसा खेल लेके जा रहे हैं पहाड़ों में माशाल्लाह, मिट्टी लोड करने जा रहे हैं जुमरा की। ये अब्बास भाई की शक्कत है जो इन्होंने हमें ये गाड़ी चलाने के लिए दी है। तो आज हम इंजॉय कर रहे हैं माशाल्लाह, बहुत अच्छा लग रहा है यार माशाल्लाह। गाड़ी देखो और पहाड़ देखो सामने, माशाल्लाह।